तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं मिनी ऑक्सीजन मास्क, जो आजकल बहुत ज़रूरी हो गई है। तो दोस्तों हमने सिंपली से एक मास्क लिया हुआ है N95 मास्क, जो काफ़ी लोग यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड ये मास्क का एक हमें बहुत बड़ी बेकार चीज़ लगी है। ये अगर आप मतलब कि अगर आप ऐसी जगह हैं जहाँ मास्क पहनना कंपलसरी है, तो फ्रेंड ये ऐसा एक प्रॉब्लम होती है। आप सांस लेते हैं तो फ्रेंड्स इसमें काफ़ी मुश्किल होती है सांस लेने में, और काफ़ी मतलब कि ऑक्सीजन लेने में काफ़ी दिक्कतें होती हैं। तो मास्क भी लगाना कंपलसरी है, बट फ्रेंड्स एक प्रॉब्लम बहुत बड़ी आती है, जो सांस लेने में हमें प्रॉब्लम होती है और हमारी सांस फूलने लगती है। तो दोस्तों उसी को सोल्यूशन हमने आज बनाया है। सिंपली से आपको क्या करना है, 50 से 60 रुपये वाला एक्वेरियम वाला पंप लेना है। एयर पंप है दोस्तों, ये बाज़ार में नहीं तो ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएगा। ये एक्वेरियम का क्या काम होता है दोस्तों, ये एयर प्रोड्यूस करता है। तो दोस्तों ये पंप को जैसे हमने इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई दिए वैसे देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे एयर फेंक रहा है बाहर। और दोस्तों ये सांस लेने में आपकी बहुत हेल्प करेगा। तो दोस्तों सिंपली से आपको क्या करना है, एक ऐसे वाला पंप ले लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, जो हमने मास्क बताया है आप पास जो भी मास्क है उसको यूज़ कर सकते हैं आप, उसमें कोई इशू नहीं है दोस्तों। सिंपली से दोस्तों देख सकते हैं जो एंड वाली पाइप थी, आपको मास्क के किनारे वाले छेद करके डाल देना है। हमारे में ऑलरेडी थोड़ा होल बचा हुआ था, तो हम उसी में से पास कर दिए अपने पाइप को। तो आप भी कहीं से भी आप चाहें तो ढक्कन वाले प्लास्टिक में से ही हमने साइड से ही इसको लिया, क्योंकि भद्दा ना लगे, गंदा ना लगे। तो दोस्तों ये पाइप हमें फेविक्विक की मदद से चिपका देनी है। दोस्तों देख सकते हैं हमने चिपका रहे हैं फेविक्विक की मदद से, जो हमारी पाइप परमानेंट चिपकी रहे हमारे मास्क में। और ऊपर से भी आपको काफ़ी बढ़िया तरीके से चिपका देना है कि ये आप मास्क लगा रहे हैं तो पाइप निकले लेना। दोस्तों अगर आप ये बना लेते हैं तो आपको ऑक्सीजन लेने में बहुत आसानी होगी और आपको पसीने नहीं होंगे फेस पे। दोस्तों देख सकते हैं काफ़ी मजबूती से ये हमारी जो एयर पंप वाली पाइप है वो चिपक चुकी है। दोस्तों आपको सिंपली से देख सकते हैं, अब हम ऑन करेंगे अपना एक्वेरियम पंप। देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने ऑन कर दिया है, तो काफ़ी अच्छी एयर बाहर निकल रही है ठंडी ठंडी। तो दोस्तों ये मास्क लगाकर आप एक जगह बैठ के अपना काम कर सकते हैं बिना पसीने हुए, बिना ऑक्सीजन की दिक्कत को। दोस्तों चलिए अगले वीडियो मिलते हैं। जय हिंद जय भारत। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने ट्राई किया और इसका काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट है।